Welcome to yet another session of ACCA F2. The topic of today is something where we will be discussing the concept of accounting for overhead. हमने last class में overhead के ऊपर discussion किया था. We did start with the cost classification, जहां हमने cost को production, non-production में classify किया था. और production cost को फिर से हमने दो classifications दिए थे, direct cost, indirect cost. So in this particular class, we shall be learning how to apportion the cost when we talk about indirect cost. But before that, let's understand one important concept about semi-variable cost. हमने cost का classification fixed variable, semi-variable भी discuss किया था. And ultimately, semi-variable cost has two portion: fixed cost, variable cost. हमें इन दो portions को identify करना है total cost में. So let's understand that method before we proceed with the overheads. And the method which we are going to discuss now is called high and low method. So high and low method use करके हम semi-variable cost को split करेंगे fixed cost में, variable cost में. So let's understand the concept of high and low method now. We understand that cost can be classified as fixed and variable. But when we talk about total cost, we would not know how much is fixed in that, how much is variable in that. So, one method is used, which is called high and low method. High and low method, we take the highest point and the lowest point in terms of production, in terms of cost. For example, you have units and total cost. Let's say, on 1000 units, your cost is $50,000. When it goes up to 2000, it goes to what, 75,000. On 3500 units, the cost goes to, let's say, 95,000. So this is how we're gonna use high and low method. Let's see how do we do it. So the formula is difference in cost divided by difference in units. As the name is high and low, highest point, lowest point. Our highest point production ki terms mein hai 3500 units and lowest mein hai 1000. So we will take 3500 minus 1000. Hamari highest cost aa rahi hai 95,000. And lowest cost is 50,000. If we solve this, our answer will be $45,000. This minus this divided by 2,500 unit, which comes out at $18 per unit. ये $18 per unit आपके पास जो आया है ये है variable cost per unit. Now let's understand once again. हमने यूनिट्स दी हुई है, टोटल कॉस्ट दिया हुआ है, but we don't know in this total cost how much is the fixed portion and how much is the variable portion. तो हमने क्या किया, एक फॉर्मूला अप्लाई किया, which says difference in cost divided by difference in units, highest and lowest point. हमने highest cost और lowest cost का difference and highest units and lowest units का difference निकाल लिया, जो कि आ रहा है $18 per unit. Why is it variable cost? जब production change होने के साथ cost change होती है, that can only be variable cost. Remember in last session we did discuss that concept of variable cost is that it changes with production. अगर production upward जाता है, cost upward जाती है. Production downward होता है, तो cost downward जाती है. यानी कि production के same proportion में change होती है. अगर प्रोडक्शन 1000 यूनिट से 3500 यूनिट हो गया और कॉस्ट चेंज हो रही है, दैट मींस इट हैज टू बी वेरिएबल कॉस्ट ओनली, तो हमारे पास पर यूनिट कॉस्ट आ गई $18. हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पोर्शन से. अगर 1000 यूनिट्स हैं और $18 की वेरिएबल कॉस्ट है, तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट इज $18,000, बट आवर टोटल कॉस्ट इज कमिंग एज 50,000. तो रिमेनिंग क्या हुआ, the fixed cost.
50,000 माइनस 18,000 कम्स आउट एट $32,000. ये $32,000 आपकी फिक्स्ड कॉस्ट है. टोटल कॉस्ट में से अगर हम वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर देंगे तो व्हाट आर वी लेफ्ट विद? फिक्स्ड कॉस्ट होंगे, बिकॉज़ टोटल कॉस्ट इज इक्वल टू वेरिएबल कॉस्ट प्लस फिक्स्ड कॉस्ट. जब हम क्लासिफाई करते हैं देयर इज अ क्लासिफिकेशन कॉल्ड सेमी वेरिएबल, बट अनफॉर्चुनेटली कॉस्टिंग डज नॉट हैव एनी स्पेसिफिक मेथड टू डील विद सेमी वेरिएबल. सो अल्टीमेटली उसमें से फिक्स्ड एंड वेरिएबल को स्प्लिट करना फिर से बहुत जरूरी है. सो हमने जो भी मेथड पढ़ा इसका नाम था हाई एंड लो मेथड, जिसमें हमने हाईएस्ट यूनिट्स लोएस्ट यूनिट का डिफरेंस और कॉस्ट का डिफरेंस लिया. हमने वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट निकाल ली और वेरिएबल कॉस्ट को जो हमने यूनिट से मल्टीप्लाई करके टोटल वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर दी तो हमारे पास रिमेनिंग कॉस्ट आ गई विच इज फिक्स्ड कॉस्ट. सो दिस इज हाउ वी यूज हाई एंड लो. नाउ एग्जामिनेशन में इसके कई वेरिएशन के क्वेश्चन आ सकते हैं. दिस इज अ इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट फॉर एग्जामिनेशन. So let's see what kind of question they may give you in the exam. First, simply आपको इस तरह का question दे दिया जाएगा जहां आपसे कहा जाएगा कि इसको with fixed and variable में split कीजिए. एक और type का question दिया जा सकता है कि ये solve करने के बाद आप future में 4000 units बनानी है, उसके total cost कितनी होगी ये आपको calculate करना है examination. Now let's see how do we do it. जब हमने ऊपर की कैलकुलेशन कर ली तो हमें समझ में आ गया कि वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कितनी है और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कितनी है. हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था कि वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट चेंज नहीं होती बट टोटैलिटी में चेंज होती है और फिक्स्ड कॉस्ट टोटैलिटी में सेम रहती है. दैट मींस ये 32,000 विल रिमेन 32,000 चाहे आप जितनी मर्जी यूनिट्स बना लें. And per unit variable cost will also remain constant. तो 18 ही रहेगा. अब total cost निकालते हैं 4000 units. तो 4000 multiplied by 18 ये आपको variable cost दे देगा plus 32,000 fixed cost. जब आप इसे solve करेंगे तो आपके पास total cost आ जाएगी 4000 units produce करने. Repeat, variable cost per unit remains same and so is the total fixed cost. When you will take the variable cost per unit, multiply with the future unit, whatever you want to produce in future, that will give you the total variable cost and fixed cost remain fixed in totality. So once you have calculated, it's gonna be remain same. So variable cost plus fixed cost gives us total cost. इस तरीके से आप टोटल कॉस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं फ्यूचर यूनिट्स के लिए. सो कई बार एग्जामिनेशन में इस टाइप का क्वेश्चंस भी आ सकते हैं जहां आपको फ्यूचर यूनिट्स की कॉस्ट निकालने के लिए कहा जाएगा. सो आई एम श्योर वी हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ द सेमी वेरिएबल कॉस्ट एंड वी हैव ऑल्सो अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट कॉल्ड हाई एंड लो. नाउ वंस वी हैव अंडरस्टूड दिस कॉन्सेप्ट इट्स टाइम फॉर अस एंड डिस्कस समथिंग कॉल्ड अकाउंटिंग फॉर ओवरहेड्स. So let's discuss the concept of accounting for overheads. अब हम बात करते हैं concept of accounting for overhead. Cost का एक classification जो हमने discuss किया था वो था material, labor and overhead. अब हम overhead के ऊपर बात करते हैं कि overhead को कैसे use किया जाता है, कैसे absorb किया जाता है. मैं एक बार फिर से आपके लिए वही क्लासिफिकेशन ड्रॉ करती हूँ सो दैट इट बी इजियर फॉर यू टू विजुअलाइज कि हम एग्जैक्टली क्या कर रहे हैं. दो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस बिफोर बट लेट्स डिस्कस वंस अगेन. कॉस्ट कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू पार्ट, प्रोडक्शन एंड नॉन प्रोडक्शन. प्रोडक्शन कॉस्ट का एक और नाम होता है वी कॉल दैट फैक्ट्री कॉस्ट. प्रोडक्शन कैन फर्दर बी क्लासिफाइड एज डायरेक्ट कॉस्ट एंड इनडायरेक्ट कॉस्ट. द डायरेक्ट कॉस्ट कैन ऑल्सो बी कॉल्ड प्राइम कॉस्ट. इनडायरेक्ट कॉस्ट कैन बी कॉल्ड ओवरहेड. देन वी डिड डिस्कस कि वी हैव टू फाइंड आउट वे. हमें एक तरीका ढूंढने की जरूरत है जिसमें हम ओवरहेड को चार्ज कर दें प्रोडक्ट और सर्विस के.
अल्टीमेटली जब आप प्रोडक्ट या सर्विस मार्केट में सेल करेंगे, उसकी सेलिंग प्राइस सेट करेंगे, तो आपको हर तरह की कॉस्ट प्रोडक्ट में ऐड करनी होती है, चाहे वो डायरेक्ट हो या वो इनडायरेक्ट हो। तो अब हम इनडायरेक्ट कॉस्ट के लिए दो मेथड्स यूज करते हैं। पहला मेथड एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, सेकंड एबीसी एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। एट एसीसीए F2 लेवल एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग इज मोर इम्पोर्टेंट, व्हेन यू विल मूव टू एसीसीए F5 एबीसी गोना बी मच मोर इम्पोर्टेंट फॉर यू। So right now we are discussing the absorption costing, ABC. As we proceed further, जब हम next level पर जाएंगे, we will talk about ABC also. But ABC is nothing but a method to apportion the cost. अब हम एक concept करते हैं discuss, which is called absorption of cost. हर product या service के ऊपर cost को absorb कराना बहुत important है. Absorb करने का मतलब है कि product उसे अपने अंदर absorb करे. जब वो एब्सॉर्ब कर लेगा तभी वो उसकी प्राइसिंग का पार्ट बन पाएगा, बिकॉज वी नो द फॉर्मूला कॉस्ट प्लस प्रॉफिट इज इक्वल टू सेलिंग प्राइस। जब तक आप कॉस्ट में ऐड नहीं करेंगे, हाउ विल यू सेट अ प्राइसिंग? दैट इज व्हाई वी नीड टू अंडरस्टैंड हाउ टू बी एब्सॉर्ब। अब हम जो मेथड डिस्कस कर रहे हैं उसे कहते हैं एब्सॉर्प्शन कॉस्टिंग। इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को हम एग्जाम्पल के सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। Let's take a small example and try to understand what is absorption costing. Absorption costing का concept समझने की कोशिश करते हैं। Step number one. Let's say आप एक डॉक्टर के पास गए, गॉट फॉरवर्ड। डॉक्टर इज समथिंग से अ डेंटिस्ट, आपको इमीडिएटली कोई ट्रीटमेंट नहीं कराना है, बट यू वांटेड टू नो किसको कराने में कॉस्ट कितनी आती है और टाइम कितना लगेगा। तो बेसिकली आप डॉक्टर के पास गए, आपने उससे कोटेशंस रिसीव किए। इससे पहले हम एक कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, बजटेड कॉस्ट एंड एक्चुअल कॉस्ट। बजट जो फ्यूचर में होगा, it could be income, expenses, asset, liability, anything जो हम अभी predict कर रहे हैं future के लिए। For example, आज से 3 महीने बाद मेरी company की sale कितनी होगी? That's a budget. An actual, when it occurred, जब वो हो जाएगी, that will become an actual. So that's a concept of budget and actual. अभी जब आप doctor से बात कर रहे हैं, तो बेसिकली आप बजट की बात करें कि फ्यूचर में कॉस्ट कितनी होगी और फ्यूचर में वॉल्यूम कितना होगा, यूनिट्स, प्रोडक्शन। अगर ये कंपनी होती, एक फैक्ट्री होती, तो वी वुड हैव टॉक्ड अबाउट यूनिट्स। बट एक डॉक्टर की सर्विसेज किस चीज पे चार्ज होती है? आवर्स के ऊपर। हर चीज, हर कॉस्ट किसी ना किसी चीज से ड्राइव होती है, वी कॉल दैट कॉस्ट ड्राइवर। एनीथिंग विच इज ड्रिवन द कॉस्ट, anything which drives the cost is called cost driver. For example, all professionals like doctor, lawyer, chartered accountant, इनकी cost किस चीज से driven होती है? Professional hours से। अगर आप एक factory में product की बात करेंगे, तो number of products and so on. So ultimately, what we have to understand is कि cost driver क्या है, right? तो यहाँ हम एक budgeted cost की बात करते हैं। पहला स्टेप जिसमें हम कैलकुलेट करेंगे OAR की फुल फॉर्म है ओवरहेड एब्सॉर्प्शन रेट। द फॉर्मूला इज बजटेड कॉस्ट डिवाइडेड बाय बजटेड वॉल्यूम। हम फ्यूचर में कितनी कॉस्ट इनकर करने वाले हैं और किस वॉल्यूम पर करने वाले, कितनी यूनिट्स प्रोड्यूस करेंगे। अगर एक डॉक्टर है तो कितने आवर्स आपके साथ स्पेंड करेगा, बिकॉज एक डॉक्टर के लिए यही वॉल्यूम है। प्लीज रिमेम्बर कि हमने इसमें कहीं भी एक्चुअल वर्ड यूज नहीं किया। अभी तक हम बजट की बात कर रहे हैं कि फ्यूचर में कितनी कॉस्ट होगी। एंड ऑल्सो प्लीज रिमेम्बर कि जो हम एब्सॉर्प्शन कॉस्टिंग मेथड यूज करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ इनडायरेक्ट कॉस्ट के लिए ही करते हैं। डायरेक्ट कॉस्ट मेथड को किसी भी एब्सॉर्प्शन की जरूरत नहीं है।
वो तो ऑलरेडी आइडेंटिफाइबल है एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट या सर्विस के ऊपर. सो यू डोंट नीड अ सेपरेट मेथड टू चार्ज. राइट नाउ हमने एक फॉर्मूला लिया कि बजटेड कॉस्ट डिवाइडेड बाय बजटेड वॉल्यूम. डॉक्टर ने कहा कि वो आपसे 10,000 पाउंड्स चार्ज करेगा और नंबर ऑफ आवर्स जो स्पेंड होंगे वो होंगे 100. दैट मींस उसकी एक आवर की कॉस्ट कितनी है 100 पाउंड पर आवर. राइट हमने OAR निकाला विच इज ओवरहेड एब्सॉर्प्शन रेट, जहां हमने बात की बजटेड कॉस्ट डिवाइडेड बाय बजटेड वॉल्यूम. बजटेड कॉस्ट हमने ये ले ली, बजटेड वॉल्यूम यहाँ पर आवर्स थे तो हमारे पास एक आवर की कॉस्ट आ गई. दैट इज फर्स्ट स्टेप कॉल्ड OAR कैलकुलेशन. स्टेप नंबर टू ओवरहेड एब्सॉर्ब. इसका फॉर्मूला है एक्चुअल वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाय OAR. आपने एक्चुअल वॉल्यूम ले लिया कि एक्चुअली में कितने आवर्स स्पेंड हुए और एक घंटे की कॉस्ट OAR जो आप पहले ही निकाल चुके हैं. नाउ व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड इज ये वाला फॉर्मूला जो हमने OAR का निकाला था उसमें कहीं भी एक्चुअल नंबर्स यूज नहीं किए थे. एवरीवेयर यू वर यूजिंग बजटेड. लेकिन अब हम एक्चुअल वॉल्यूम की बात कर रहे हैं. लेट्स से डॉक्टर ने 110 आवर्स स्पेंड किए तो एक्चुअल वॉल्यूम विल बिकम 110. एक घंटे की कॉस्ट थी 100 पाउंड तो अल्टीमेटली आपकी कॉस्ट आ गई 11,000 पाउंड. Overhead absorbed is calculated on actual volume multiplied by OAR. ये actual volume है, इसे OAR से आपने multiply किया, तो आपके पास overhead absorbed आ गया. Step number 3, actual cost. अब doctor ने actual में bill दिया. Let's say वो bill आया 12,500 pound. Now there is a problem. What to do? आपने अपनी बुक्स में प्रोविजन किया था 11,000 का. आपके हिसाब से डॉक्टर्स कॉस्ट पर 1 आवर इज 100 पाउंड. अगर उसने 110 आवर आपके साथ स्पेंड किए हैं तो चार्जेस शुड बी 110 मल्टीप्लाइड बाय 100. इतना बिल आना चाहिए था बट बिल तो इतना आ गया. सो नाउ एक्चुअल बिल इज डिफरेंट देन व्हाट यू थॉट. अब डिफरेंस आ गया एक्चुअल कॉस्ट में और जो आपने अपने बुक्स में प्रोविजन किया था एब्सॉर्ब किया था. So now what we have to do is we have to reconcile. अगर आप इसके basis पर अपनी books create करते हैं तो आपकी books true and fair picture reflect नहीं करती because वो actual cost से different है. So it is important for us to do the reconciliation between actual cost and overhead absorbed. तो अब fourth step में we will understand the reconciliation. Let's say how do we do the reconciliation? If actual cost is higher than overhead absorbed, this is called under absorption. Under absorption इसलिए क्योंकि आपने कम absorb किया जितना करना चाहिए था. एक्चुअल कॉस्ट ज्यादा है, ओवरहेड एब्सॉर्ब्ड कम है, दैट मींस इट्स एन अंडर एब्सॉर्प्शन केस. एब्सॉर्प्शन इज लेसर देन व्हाट इट शुड बी. अगर एक्चुअल कॉस्ट इज लेसर देन ओवरहेड एब्सॉर्ब्ड दिस इज ओवर एब्सॉर्प्शन. आपने अपनी बुक्स में ज्यादा कॉस्ट रिकॉर्ड कर ली जितनी करनी चाहिए थी तो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन अंडर एब्सॉर्प्शन एंड ओवर एब्सॉर्प्शन. अब इन्हीं चार स्टेप्स को हम फिर से रिवाइज करते हैं सो दैट वी विल अंडरस्टैंड इट वेरी वेरी प्रॉपरली. स्टेप नंबर 1 कैलकुलेशन ऑफ OAR. OAR स्टैंड्स फॉर ओवरहेड एब्सॉर्प्शन रेट. द फॉर्मूला इज बजटेड कॉस्ट डिवाइडेड बाय बजटेड वॉल्यूम. जो भी हम फ्यूचर में कॉस्ट करने वाले हैं जो फ्यूचर का वॉल्यूम है इन दोनों को डिवाइड करने के बाद हमारे पास पर यूनिट
पर आर के ओएआर आ जाती है, ओवरहेड एब्जॉर्प्शन रेट। ये एब्जॉर्प्शन किसी भी तरीके से किया जा सकता है, पर लेबर आर, पर मशीन आर, पर यूनिट एंड सो ऑन। स्टेप नंबर टू, हम कैलकुलेट करते हैं ओवरहेड एब्जॉर्ब्ड। फॉर्मूला है एक्चुअल वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाय ओएआर। एक्चुअल वॉल्यूम ओएआर से मल्टीप्लाई करके हमारे पास ओवरहेड एब्जॉर्ब्ड आ जाता है। स्टेप नंबर थ्री, एक्चुअल कॉस्ट निकालते हैं जो हमें एक्चुअल में इनकर हुई है। स्टेप नंबर फोर, एक्चुअल कॉस्ट को कंपेयर करते हैं ओवरहेड एब्जॉर्ब्ड के साथ। अगर ये दोनों कॉस्ट सेम है तो कोई रिकंसिलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर ये दोनों कॉस्ट में डिफरेंस है तो हम स्टेप नंबर फोर पे जाएंगे, विच इज रिकंसिलेशन। इफ एक्चुअल कॉस्ट इज हायर देन ओवरहेड एब्जॉर्ब्ड, वी कॉल दैट अंडर एब्जॉर्प्शन। इफ एक्चुअल कॉस्ट इज लेसर देन ओवरहेड एब्जॉर्ब्ड, वी कॉल दैट ओवर एब्जॉर्प्शन। लेट्स सी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अंडर एंड ओवर एब्जॉर्प्शन। इस केस में हमने अपनी बुक्स में ओवरहेड एब्जॉर्ब किया 11,000, होना कितना चाहिए था 12,500। दैट मींस 2,500, सो लेट्स सी द डिफरेंस। 12,500 माइनस 11,000 कम्स आउट एट 1,500। अभी 1,500 पाउंड ओवर एब्जॉर्प्शन है या अंडर एब्जॉर्प्शन है, लेट्स अंडरस्टैंड। हमने अपनी बुक्स बनाई कॉस्ट बुक की $11,000 में, बट होनी कितनी चाहिए थी 12,500 पाउंड। दैट मींस आपकी कॉस्ट कम है जितनी होनी चाहिए थी उससे। दैट मींस एक्चुअल कॉस्ट इज हायर देन ओवरहेड एब्जॉर्ब। दिस इज अ केस ऑफ अंडर एब्जॉर्प्शन। अंडर एब्जॉर्प्शन होने से आपकी जो बुक्स में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जो एक्सपेंसेस हैं वो अंडररेटेड है। होने चाहिए थे 12,500 पाउंड पर हुए सिर्फ 11,000 पाउंड। दैट मींस 1,500 पाउंड से अंडर कोटेड है। अगर कॉस्ट अंडर कोटेड है तो प्रॉफिट ओवररेटेड है। आपने अपनी बुक्स में कम एक्सपेंस बुक किए, दैट मींस प्रॉफिट है वो ओवरस्टेटेड है, नॉट अ गुड साइन। व्हाट शुड बी डन? हम अपने प्रॉफिट को 1,500 पाउंड से रिड्यूस करेंगे। तो अब हम ये डिफरेंस समझने की कोशिश करते हैं कि अंडर एंड ओवर एब्जॉर्प्शन के केस में हाउ डू वी चेंजेस दी बजटेड प्रॉफिट टू एक्चुअल प्रॉफिट एंड वाइस वर्सा। तो अब जब हमने ये रिकंसिलेशन समझ लिया अंडर एंड ओवर एब्जॉर्प्शन का, लेट्स टेक अ स्टेप अहेड एंड डिस्कस वन मोर कॉन्सेप्ट विच इज रिलेटेड टू। So let's discuss that concept now. अब हम reconciliation की बात करते हैं फिर से। Let's say हमें examination में budgeted profit दिया हुआ है, let's say 1,000 pound का, और exam में under absorption भी दे दिया, let's say 100 pound। आपसे कहा जाता है कि कैलकुलेट द एक्चुअल प्रॉफिट। हाउ वुड वी डू इट? अभी तक हमने सीखा कि अंडर ओवर एब्जॉर्प्शन कैसे कैलकुलेट हो, बट अब क्वेश्चन ने अंडर एब्जॉर्प्शन ऑलरेडी दे दिया है, आपको सिर्फ एक्चुअल प्रॉफिट पे डिराइव करना है। लेट्स सी हाउ डू वी डू इट। बजटेड प्रॉफिट 1,000 पाउंड का दिया हुआ है। अंडर एब्जॉर्प्शन की बात करते हैं। अंडर एब्जॉर्प्शन का मीनिंग होता है actual cost is higher than overhead absorbed. That means कि जब आपने budgeted profit निकाला था 1,000 pound का, तो उस समय आपने अपनी cost को 100 pound से कम दिखाया था, that is why it's under absorption. जब उस समय आपने cost को 100 pound से कम दिखाया था, that means profit 100 pound से बड़ा हुआ था, then it should be. अगर कॉस्ट कम है तो दैट मींस प्रॉफिट ओवररेटेड है। इस केस में अंडर एब्जॉर्प्शन हुआ था, दैट मींस 1,000 पाउंड के अंदर एडिशनल प्रॉफिट एडेड है जो नहीं होना चाहिए था। सो लेट्स सबट्रैक्ट इट। इफ यू हैव टू कैलकुलेट एक्चुअल प्रॉफिट, द आंसर इज गोइंग टू बी 900 पाउंड। आई रिपीट,
under absorption, my actual cost is higher than the overhead absorbed. That means the cost you absorbed was lesser than it should be. That means the profit, budgeted profit, was overrated than it should be. So we are bringing it down. हम उसे नीचे लेकर आ रहे हैं और यही हमने reconciliation में किया. तो examination में अगर इस तरह के question आए, तो I'm sure you would know how to deal with it. इसी question में, अगर budgeted profit दिया होता 1000 pound का and over absorption दिया होता, तब क्या reconciliation होता? अब ऑपोजिट कर दीजिए जो आपने यहां समझा. ओवर एब्जॉर्प्शन का मतलब द कॉस्ट वॉज ओवररेटेड देन इट शुड. माय एक्चुअल कॉस्ट वॉज लेसर देन ओवरहेड एब्जॉर्ब्ड. दैट मींस द कॉस्ट वॉज ओवररेटेड एंड प्रॉफिट वॉज अंडररेटेड. इस केस में हम ओवर एब्जॉर्प्शन को एड बैक कर देंगे क्योंकि हमारा जो 1000 pound का प्रॉफिट आया है वो कम आया है देन इट शुड बी. दैट इज व्हाई टू कैलकुलेट एक्चुअल प्रॉफिट माय आंसर इज गोना बी 1100 pound. सो आई सपोज वी आर क्लियर अबाउट दिस कॉन्सेप्ट. नाउ लेट्स रिवाइज इट वंस अगेन. इफ बजटेड प्रॉफिट इज गिवन, अंडर एब्जॉर्प्शन इज गिवन, यू हैव टू कैलकुलेट एक्चुअल प्रॉफिट देन सबट्रैक्ट. इफ बजटेड प्रॉफिट गिवन, ओवर एब्जॉर्प्शन गिवन, you have to calculate actual profit, add back. If these three conciliation has to be done differently, तो ये दोनों concept opposite हो जाएंगे. For example, if actual profit is given and under absorption is given and you have to calculate budgeted profit, what would you do? You will add back. पहले आपने यहाँ minus किया था, इसे add कर दीजिए. इस एग्जाम्पल में आपने एड बैक किया था, इसे माइनस कर दीजिए. तो एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िएगा, एग्जैक्टली आपको कहाँ रिकंसिलेशन करना है, कहाँ एडजस्टमेंट्स करने हैं. अगर बजटेड प्रॉफिट दिया हुआ है, अंडर एब्जॉर्प्शन दिया है, एक्चुअल प्रॉफिट निकालनी है तो माइनस हो जाएगा. अगर एक्चुअल प्रॉफिट दिया है, अंडर एब्जॉर्प्शन दिया है और बजटेड प्रॉफिट कैलकुलेट करना है तो एड बैक हो जाएगा. सो ऑल दीज फोर थिंग्स शुड बी अंडरस्टूड लॉजिकली. वन मोर थिंग, अभी तक हमने ये जो एडजस्टमेंट्स पढ़े, व्हाट वी डिस्कस्ड वाज इन प्रॉफिट. व्हाट इफ इफ एग्जामिनेशन क्वेश्चन आस्क यू टू डू रिकंसिलेशन और एडजस्टमेंट इन कॉस्ट, एवरीथिंग विल बी ऑपोजिट वंस अगेन. इफ आई रिमूव द प्रॉफिट वर्ड एंड राइट कॉस्ट, देन विल यू सबट्रैक्ट इट? नो, यू वुडंट. कॉस्ट तो पहले से ही अंडर कोटेड है, आप उसे अगर माइनस करेंगे तो वो और कम हो जाएगी क्योंकि अब की बार आप एडजस्टमेंट कॉस्ट में कर रहे हैं ना कि प्रॉफिट में. तो हमने इसको ऑपोजिट करके एड बैक कर दिया एंड आंसर विल बिकम 1100 इफ इट्स अ कॉस्ट. सो जो भी फोर थिंग्स व्हाट वी हैव अंडरस्टूड इज उनको ऑपोजिट कर दीजिए. सो नक्शल में एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग में फोर स्टेप्स हैं. Calculation of OAR, step number 2, overhead absorbed, step number 3, compare it with actual cost, step number 4, reconciliation. Then we understood the reconciliation under and over absorption and we also understood in mein se ek profit diya hua hai, dusra nikalna hai toh kaise nikalenge, aur ek cost de rakhi hai, dusri cost nikalni hai toh how would we do it. Ye 4-5 reconciliation aapke on tips honi chahiye. बिल्कुल माइंड में एकदम स्ट्रेट. इन एग्जामिनेशन डू नॉट वेस्ट टू मच ऑफ टाइम थिंकिंग अबाउट इट, बट एट द सेम टाइम क्वेश्चन को ध्यान से रीड जरूर कर लीजिए. सम टाइम वी थिंक द रिकंसिलेशन नीड्स टू बी डन इन प्रॉफिट, प्रोबेबली द लैंग्वेज माइट बी अबाउट कॉस्ट. तो उसको एक लॉजिकली पढ़ लीजिएगा, ध्यान से सेंसिबली पढ़ लीजिएगा एंड देन ऑल दीज थिंग्स शुड बी ऑन योर टिप्स. सो दिस इज अबाउट आवर फर्स्ट कॉन्सेप्ट कॉल्ड एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग. I'm sure you've understood this concept called absorption costing. Now it's time for us to take it forward and discuss some more concept related to overhead. Now, अब हमने जो OAR निकालना सीखा, what we understood as overhead absorption, अब उसकी एक application सीखते हैं. How do we apply this concept? Remember, we did discuss there's something called cost driver.
एनीथिंग विच ड्राइव्स द कॉस्ट इज अ कॉस्ट ड्राइवर. अगर आपको एक स्पेस रेंट पे लेना तो उसकी कॉस्ट किस चीज से डिसाइड होती है? एरिया से. जितना बड़ा एरिया उतना ही रेंट, जितना स्मॉल एरिया उतना ही लेस रेंट. यानी कि कॉस्ट ड्राइवर फॉर रेंट वुड बी एरिया. एक कैंटीन की कॉस्ट ये किस चीज से ड्राइव होती है? The canteen's cost can be driven by number of employees. So the cost driver is number of employees. एक direct labor cost किस चीज से ड्राइव होगी? Number of direct labor hours. Machines depreciation will be charged on what? Machines value. So this is how we decide the cost driver. Sometime in examination they may also ask something about cost driver. आपको एक कॉस्ट दे देंगे और डिफरेंट डिफरेंट ड्राइवर्स दे देंगे. इसे कहते हैं मिक्स एंड मैच क्वेश्चन. आपको एप्रोप्रिएट कॉस्ट के लिए एप्रोप्रिएट कॉस्ट ड्राइवर को ब्लॉक में लाना होता है. ड्रैग एंड ड्रॉप क्वेश्चन. तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि कौन सी कॉस्ट के लिए रेलेवेंट कॉस्ट ड्राइवर कौन सा है. राइट नाउ लेट्स से देयर आर थ्री डिपार्टमेंट्स ए बी एंड सी. इन ए बी सी की जो रेंट है वो ए की जगह जाती है बिकॉज ऑल थ्री आर प्रोडक्ट जो इस फैक्ट्री में बनते हैं. उसकी रेंट है 20,000 pounds. नाउ क्वेश्चन अराइजेस कि 20,000 pounds को हम ए बी और सी प्रोडक्ट्स के ऊपर कैसे चार्ज करेंगे? तो वी विल बी यूजिंग सेम कॉन्सेप्ट ऑफ ओ ए आर. वॉट इज द फॉर्मूला ऑफ ओ ए आर? बजटेड कॉस्ट डिवाइडेड बाय बजटेड वॉल्यूम. अब रेंट के लिए वॉल्यूम क्या है? The space, area. So let's see how much is the area occupied for all three products separately. Let's say 100, 200 and 200. So the total area in this example is how much? 200 plus 200 plus 100, 500. OAR, 20,000 pound divided by total volume. Which is 40 pounds. That means per square feet area the rent is 40 pounds. हमने total indirect cost लिया, उसको divide कर दिया total volume से, which is area in this case, OAR आ गया. OAR is per square feet area. अगर एक square feet की cost 40 pounds है, 100 square feet area use किए तो how much will be cost? 4,000, which is 40 pounds multiplied by 100. For here, it is gonna be 8,000. 40 pounds multiplied by 200, and again 8,000, which is 40 multiplied by 200. इनको तीनों को अगर आप add करेंगे, it will give you 20,000 pounds. So this is how we do absorption costing. We have calculated OAR, what we learned before, when we charged on the product. So this is how this concept about for overhead absorption. Now we have understood what is absorption costing. We have understood how to apply the formulas also. One more concept which we need to understand is production department and service department. Ek factory mein kuch products bante. जो प्रोडक्ट के बनने की कॉस्ट होती है वी चार्ज इट फ्रॉम द कस्टमर. बट देयर आर सर्टेन अदर डिपार्टमेंट्स इनसाइड द फैक्ट्री व्हिच आर नॉट प्रोडक्ट डिपार्टमेंट. वी कॉल देम सर्विस डिपार्टमेंट. फॉर एग्जांपल कैंटीन, वेयरहाउस. कैंटीन में कोई प्रोडक्शन नहीं होता, वेयरहाउस में कोई प्रोडक्शन नहीं होता. तो दिस आर कॉल्ड सर्विस डिपार्टमेंट्स. अगेन द क्वेश्चन इज That service department का cost who will bear? Canteen के ऊपर जो cost हो रही है उसको bear कौन करेगा? Ultimately product ही करेगा. तो what we have to do is we have to charge the cost of service department on production department. I repeat, service department की cost को product के ऊपर charge करना important है. तो अब हम एक concept सीखेंगे which is called reciprocal servicing. In which we will pick up the service cost and charge it on the products. So let's discuss that concept now.
let's say we have three production department, A, B and C, and two service department, A1, A2. Let's see the cost which is already given for these departments are 8,000, 2,000, 6,000, 1,000 and 5,000. As long as we talk about ABC, ultimately you can put it to the customer. But what about these two service departments? So reciprocal servicing means that cost of service department will be charged back on production. So in examination, let's see, the percentage of sharing is given as 20%, 10%, 40% and 30%. Now what does it mean? That means that A1 ka cost ko hume 0 pa lana hai. To A1 ki jo bhi cost hogi, wo A, B, C and A2 ke upar kaise charge hogi? Is percentage. You have to pick up the cost of A1 and charge back on production and the remaining service department in this proportion. So let's do it. Let's charge this cost. 1,000 we have to nullify. So that should become nil. This 1,000, 20% will be charged on it, which is 200, then 100, 400 and finally 300. So this is how we nullified the cost for A1. It has become zero now, or we charge back only in three products or remaining service department. But we are still not done because we are left with one more service department. Hame iski cost ko bhi nil karna hai, zero karna. Ab hamare paas total cost aa gayi 5,300 for this. Let's say इनका percentage कुछ इस तरह से है 20%, 20% and 60%. So फिर से ये already nil हो गया, so we will not touch it. Minus 5,300, it will become nil now. इस 5,300 को charge back करते हैं A, B and C के ऊपर. Let's see how it works. So 5,300, 20% is about 1060, then again 1060 and it should be 3080 or should be, should be 3180. So this is how these costs will be charged. Now see once again, हमने दोनों में से कोई भी एक service department pick up कर लिया. उसकी कॉस्ट को निल किया तो उसको हमने बाकी रिमेनिंग प्रोडक्ट्स और रिमेनिंग सर्विस डिपार्टमेंट्स पे चार्ज कर दिया. अब ये ऑलरेडी निल हो चुका है, रिमेनिंग में से हमने फिर से इसे उठाया और इन तीन प्रोडक्ट्स पे चार्ज कर दिया. अल्टीमेटली बोथ सर्विस डिपार्टमेंट्स हैव बिकम निल एंड द कॉस्ट हैव बीन चार्ज्ड बैक ऑन रिमेनिंग थ्री प्रोडक्ट एंड अल्टीमेटली इट विल बी चार्ज्ड फ्रॉम द कस्टमर. दिस कॉन्सेप्ट इज कॉल्ड reciprocal servicing, where you charge the service department's cost on the remaining products. आपके books में एक और method आपको शायद देखने को मिलेगा, which is इस cost में हमने A को nil कर दिया, उसके बाद A के ऊपर कोई charging नहीं. एक और variation ये भी हो सकता है कि जब हम ये 5,300 चार्ज करेंगे तो A, B एंड C के साथ फिर से A1 पे चार्ज करेंगे, फिर A1 की कॉस्ट को फिर से S2 पे, A2 पे भी चार्ज करेंगे. ये हम तब तक करते रहेंगे जब तक दोनों जीरो नहीं हो जाते. रिपीट इट. सो फार वी जस्ट पिक्ड अप वन सर्विस सेंटर एंड मेक द कॉस्ट टू जीरो. The another variation would be that we keep charging the cost on the other service department till the time both cost becomes zero. That will be much longer question, but this is just one more method.
So if you look at that method, do not get confused. This is another method of reciprocal service. So I'm sure we have understood this concept, and now we have understood the concept called accounting for overhead. In accounting for overhead, we did discuss the concept of absorption costing, the cost drivers and how do we charge it, and the last but really not the least, reciprocal service. In our next continuity of this session, we'll be discussing a concept where we compare the absorption costing to marginal costing. So next class mein cover karenge marginal costing, absorption costing ka reconciliation. Aaj ke liye sirf itna hi, and let's meet up once again with the new session. Till then, stay tuned. Thank you so much.